अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब ठीक होंगे और ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आज का व्लॉग आपको बहुत पसंद आए, क्योंकि आज मैं अपने फ्रिज की अच्छी तरह से डीप क्लीनिंग करूँगी बिकॉज़ ऑफ़ के रमज़ान माशाल्लाह से आ रहे हैं, 1-2 दिन ही रह गए हैं। अल्लाह ताला के हुक्म से जैसे ही अल्लाह का हुक्म होगा, और साथ साथ में मैं हंडिया बना रही हूँ, क्योंकि यही कोशिश होती है हर घर में हर औरत की कि जिस दिन आपने किचन में हंडिया बनानी है तो फ्रिज के काम के साथ साथ आपको पता है बहुत टाइम लगता है फ्रिज को साफ़ करने में, डीप क्लीनिंग करने में। बिकॉज़ के उस दिन आप कोई ऐसी हंडिया बनाएं कि जिस पे आपको ज़्यादा टाइम ना देना पड़े और साथ साथ आपकी हंडिया बनती रहे और साथ साथ आपका काम हो जाए। तो आज मैं चने की दाल बुनी हुई की रेसिपी लेकर हाज़िर हुई हूँ। आज के व्लॉग में आप ये रूटीन आप मेरी देखेंगे। एक तरफ मैंने प्रेशर में दाल को बॉईल करने के लिए रख दिया है, थोड़ी सी हल्दी और नमक डाल के, और दूसरी तरफ मैंने मसाला जात तैयार कर लिए हैं, वो भून रही हूँ, प्याज भून रही हूँ। और अभी लहसुन अदरक का जो पेस्ट है इसको मैं बनाकर पहले ही रख लेती हूँ। लहसुन अदरक और थोड़ी सी हरी मिर्चें, नमक और अजवाइन डालकर मैं इसको ब्लेंड कर लेती हूँ, ताकि जैसे आप अपने टाइम को इन्वेस्ट कर सके अच्छे टाइम पे। और बहुत दिल चाहता है कि बहुत सारे काम एक साथ चुटकी बजाएं और हो जाएं, लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि हमारे पास तो ना कोई अलादीन का चिराग है और ना ही कोई डोरेमोन जैसा गैजेट मौजूद है। तो ये तमाम काम, ये तमाम चीज़ें खुद ही हमने मैनेजेबल करनी होती हैं। तो इसलिए अपने टाइम को अच्छे तरीके से गुजारते हुए मैं आप सबसे यही कहूँगी कि आप जिस दिन कोई आपने काम करना हो, जिस तरह घर की अच्छे तरीके से सफाई करनी हो, क्लीनिंग करनी हो, या अपने फ्रिज की करनी हो, तो उस दिन कोई ऐसी हंडिया बनाएं जिसमें आपको बहुत ज़्यादा ना थकावट ना हो, क्योंकि ये ऑलरेडी थकावट वाले ही काम होते हैं कि आप किचन का काम करते ही थक जाते हैं, आपको रेस्ट करने की भी ज़रूरत होती है। और अब ये मैं मसाला भूनते हुए इनमें स्पाइसेस ऐड कर रही हूँ, जिसमें कुटी हुई लाल मिर्च और पिसी हुई लाल मिर्च और धनिया पाउडर और साथ में हल्दी और नमक शामिल है। और अच्छी तरह से सारे मसाले को भून कर इसमें दाल डाल देंगे जो बॉईल की है, उसका सीटी हो गई है और उसको मैंने निकाल लिया है एक बाउल में, छलनी में। तो जैसे ही वो हो जाएगी तो उसको मैं इधर कन्वर्ट कर दूंगी। जैसे ही मसाला अपना घी छोड़ देगा तो दाल इधर डालेंगे और इसको दम पर लगा देंगे, क्योंकि हमने इसको भूनना है, इसको ज़्यादा नहीं बनाना। जैसे कि पानी डालकर ज़्यादा शोरबे वाली बना ली जाती है कि चावल के साथ। आज मेरा इरादा है कि चावल नहीं बनाने, क्योंकि आज रोटी ही बनानी है। आज मेरे हस्बैंड की भी फरमाइश थी कि आज दाल बुनी हुई बना लें, उन्हें बहुत पसंद है। तो इस वजह से मैंने आज दाल ही बनाई है, क्योंकि मेरा जहन था कि जैसे ही मेरे हस्बैंड काम पे जाएंगे और मेरे बच्चे स्कूल जाएंगे तो मैं अपनी फ्रिज का काम शुरू कर दूंगी। मैं सुबह जब नमाज के लिए उठी थी तो मेरी कोशिश थी कि आज मैंने पहले ही जहन बना लिया था। और एक और बात कि आप अगर अपना एक दिन पहले ये जहन बना लें कि मैंने अगले दिन क्या क्या काम करने हैं या ये कंप्लीट करने हैं, तो आपके लिए बहुत आसानी हो जाती है, क्योंकि उस रूटीन के हिसाब से आप जब काम करती हैं तो आपको ऐसे लगता है कि ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होगा सोचने में, और इस तरह से आप अपने आप को भी टाइम दे सकती हैं। आप अपनी लाइफ को ऐसा बना लें कि आपको किसी तीसरे बंदे की ज़रूरत ही ना पड़े, आपको फ़ील ही ना हो कि आपकी ज़िंदगी में कोई और पर्सन भी ज़रूरी है। आप अपने कामों में, अपनी लाइफ में इतना ख़ुद को बिज़ी करें, आपको अल्लाह ताला इस कदर कामयाब करे अपनी लाइफ में कि देखने वाले और तनकीद करने वालों की आंखें खुली की खुली रह जाए और ज़ुबानें खुद ही बंद हो जाती हैं। तो ये तो एक छोटी सी टिप भी है। और आप कोशिश करें कि नेगेटिव चीज़ों को अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल ख़त्म कर दें और अपनी लाइफ में इस तरह से अपने आप को आप ख़ुद को ही सपोर्ट करें। कोई अगर आपको सपोर्ट नहीं करता तो आप कोशिश करें कि आपको किसी के साथ की ज़रूरत ना हो, सिर्फ़ अल्लाह ताला से ही उम्मीद अच्छे की लगाएं। अल्लाह ताला बेहतरीन मददगार है।
जहाँ कोई मदद नहीं करता ना, वहाँ पे मेरी बात आप याद रखिएगा, अल्लाह ताला ही मदद को आते हैं। तो आप जी ये फ्रिज में को आप तो बताएं ना पहले कि कैसे साफ़ करते हैं। मैं तो पहले जी गर्म पानी डाल के तो फ्रिज को साफ़ करती थी, या गर्म पानी डालती रहती थी और साथ साथ वो मेल्ट हो जाती थी, जो कि बर्फ़ बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो जाती है फ्रिज में। वैसे तो मैं वीकली या 15 डेज़ के बाद साफ़ करती रहती हूँ, लेकिन फिर भी सर्दियाँ हैं और सर्दियों में भी बर्फ़ जम जाती है। तो मैं तो अब ये करती हूँ कि जब सुबह नमाज के लिए उठती हूँ उस टाइम मैं ना उसका स्विच ऑफ़ कर देती हूँ, स्विच निकाल देती हूँ फ्रिज का, ताकि जब तक फ्रिज की बर्फ़ मेल्ट होती है, जैसे ही बच्चों ने 2-3 घंटे में, तब से 2-3 घंटे तो लग ही जाते हैं। सुबह जब आप 5:30-6 बजे उठते हैं तो तब तो फजर का टाइम होता है, नमाज को टाइम दें, कुरान पाक को दें, अपने ज़िक्र अस्कार को दें, क्योंकि ज़िंदगी के तमाम काम चलते रहते हैं, लेकिन अल्लाह ताला जिसने आपकी हर मुश्किल में आपका साथ देना है, हर परेशानी में आपके लिए, आपकी सपोर्ट के लिए अल्लाह पाक ने ही रास्ता निकालना है। तो आप अल्लाह ताला को ज़रूर टाइम दिया करें। अल्लाह ताला को हमारी ज़रूरत नहीं है, बेशक नहीं है, लेकिन हम लोगों को अल्लाह ताला की बहुत ज़रूरत है। तो इस ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए और अल्लाह ताला से मोहब्बत का भी यही पैमाना है कि अल्लाह ताला से मोहब्बत की जाए और अल्लाह ताला को याद रखा जाए। तो साथ साथ मैं फ़्रिज को साफ़ कर रही हूँ और फ्रिज के अंदर से जो भी सामान है वो सारा एक टेबल पर मैं रख रही हूँ, और फ्रिज को जैसे कि बर्फ़ मेल्ट हो गई है तो इसको अच्छी तरह से बाहर निकाला है और फ्रिज को अच्छी तरह से सारे रैक इसके निकाल के साफ़ किया है, धोए हैं। असल में मैंने जैसे आपको फर्स्ट व्लॉग में बताया था कि मेरे पास तो कोई और होता ही नहीं है हेल्प करने के लिए, मैंने खुद ही सारे काम करने होते हैं। तो मैं अपने टाइम को इस तरह से मैनेज कर लेती हूँ कि आज मैंने ये करना है, वो करना है, तो टाइम मैनेज हो जाता है। वो ख़वातीन जो परेशान हो जाती है और सर पकड़ कर बैठ जाती हैं कि मैंने तो ये भी करना है, वो भी करना है, अपने ऊपर काम का बर्डन ना डालें, ईज़ी रहें, स्ट्रेस फ्री रहें, ताकि आप अपने लिए भी वक्त निकाल सकें और अपने कामों को भी अच्छे तरीके से मैनेज कर सकें। अब फ्रिज अच्छी तरह साफ़ करने के बाद मैंने उसको अच्छी तरह से बाहर से भी साफ़ कर लिया है और जो चीज़ें थीं उनको भी ठीक तरह से कर लिया है। और अंदर थोड़ी देर बाद, आधे घंटे के बाद जब फ्रिज ऑन करते हैं तो आधे घंटे के बाद मैं उसके अंदर चीज़ें अपनी बाकी रख देती हूँ जो निकाली हुई होती हैं। आप किस तरह से फ्रिज को साफ़ करते हैं? कुछ लोग तो नमक डाल के साफ़ करते हैं, कुछ लोग गर्म पानी डाल के करते हैं। मेरी फ्रिज असल में ज़्यादा नई नहीं है, पुरानी है। तो आपको कैसी लगी डीप क्लीनिंग मुझे ज़रूर बताइएगा।